आज रोहित भाई अपने ट्रैक्टर में डीजल भरवाने जा रहे, तभी रास्ते में एक अर्जुन ट्रैक्टर वाला मिल गया और बोला, हिम्मत है तो मेरे साथ टोचन करके दिखा। रोहित भाई ने चैलेंज ले लिया, लेकिन जैसे ही टोचन शुरू हुआ वो बुरी तरह हार गए। फिर रोहित भाई बोले, अगर दम है तो मेरे निशु भाई को हरा के दिखा। वो बोला, बुला लो अपने भाई को। मैंने तुरंत निशु भाई को फोन लगाया और सब बताया। निशु भाई बोले, तू 5 मिनट रुक, मैं आता हूँ। थोड़ी देर में वो अपने स्वराज 855 के साथ आ गए और टोचन शुरू होने से पहले अगर आप भी निशु भाई के फैन हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट में ये वाला इमोजी भेजो। फिर क्या, टोचन चालू होते ही निशु भाई ने अर्जुन ट्रैक्टर को एक ही झटके में खींच लिया। फिर अर्जुन वाला चुप